કોલકાતામાં થયેલી દુર્ઘટનાના પડઘા ગુજરાતમાં પણ પડ્યા છે તો ગુજરાતમાં પણ તબીબો દ્વારા હડતાલ કરવામાં આવી છે તો દાદરા હવેલીના સેલવાસ ખાતે કેન્ડલ માર્ચ યોજાઈ હતી ત્યારે સુરત સિવિલ હોસ્પિટલ અને મેડિકલ કોલેજના તબીબોએ કેન્ડલ માર્ચ યોજી હતી અને રેપની ઘટનાનો વિરોધ કર્યો છે તો સમગ્ર સેલવાસમાં રેલી ફરી હતી અને ડોક્ટરોની રેલીમાં મોટી સંખ્યામાં સ્થાનિકો પણ જોડાયા હતા અને આ મામલે યોગ્ય તપાસ થાય અને પીડિતાને ન્યાય મળે તેવી માંગ કરી હતી कोलकाता में आरजी कर मेडिकल कॉलेज में एक 31 वन ईयर ओल्ड चेस्ट मेडिसिन डिपार्टमेंट की सेकेंड ईयर रेजिडेंट जो है वो बहुत ही बुरे हालत में पाई गई डेड बाद में पता चला कि शी शीज रेप एंड मर्डर्ड ब्रूटली ये इंसिडेंट जो है ये हेल्थ केयर वर्कर्स की सेफ्टी के ऊपर एक बहुत बड़ा कॉमेंट है जिससे पूरे वेस्ट बंगाल के रेजिडेंट्स डॉक्टर्स आर प्रोटेस्टिंग एंड साथ में पूरे देश के डॉक्टर्स उनको सॉलिडारिटी दे रहे हैं हमने भी ये कैंडल मार्च इसीलिए निकाला है क्योंकि हम उन डॉक्टर्स को अपना सॉलिडारिटी देना चाहते हैं हम बोलना चाहते हैं कि उनका जो डिमांड है कि हेल्थ वर्कर की सेफ्टी के लिए एक सेपरेट एक्ट हो सेंट्रल प्रोटेक्शन एक्ट हो हॉस्पिटल्स में हेल्थ वर्कर की सेफ्टी के लिए जो मेजर्स करना है ये सब डिमांड्स में हम भी उनको ज्वाइन करते हैं और उनके ये जो प्रोटेस्ट है स्ट्रगल है उसमें हम उनको सपोर्ट करना चाहते हैं कहाँ से कहाँ निकले थे हम लोग विनोबा भावे सिविल हॉस्पिटल से निकले हैं और लगभग तीन किलोमीटर का रास्ता पार करके हम वापस कलेक्टर ऑफिस के वहाँ पे अपना रैली समाप्त करेंगे